इनकी शराब जो नष्ट कराई जा रही है, इसकी वैधता अवधि समाप्त हो चुकी है या मार्केट में बेची नहीं जा सकती है, इसलिए इसको नष्ट कराया जा रहा है। और ये बाजार मूल्य इसका लगभग 13 करोड़ रुपए है। चूंकि वैधता अवधि समाप्त हो चुकी है, इसलिए इसका दुरुपयोग न होने पाए, इसलिए इसको तोड़वाया जा रहा है। नहीं, जहाँ पे भी है जो उनका टाइम एक्सपायर हो चुका है, उनको नष्ट कराया जाता है समय समय पर। तो सर आगे भी इस तरह की कार्रवाई की जाएगी? हाँ, आगे भी की जाएगी। अगर जहाँ पे भी वैधता अवधि समाप्त हो जाएगी, उसको नष्ट कराया जाएगा।